बारिश में सर्दी खांसी हो गई है? परेशान मत हो, दवाई लेने से पहले ये 4 घरेलू नुस्खे जरूर ट्राई करना। नंबर 1, अदरक, शहद और तुलसी। इसे सुबह खाली पेट 1 चम्मच ले लो। नंबर 2, रात को सोने से पहले हल्दी वाला गर्म दूध पियो। नंबर 3, अजवाइन की भाप लो, सिर्फ 5 मिनट, नाक तुरंत खुलेगी। और नंबर 4, दिन भर सिर्फ गर्म पानी पियो, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं। ये वीडियो सेव कर लो, और कोई जरूरत हो या आयुर्वेद ट्रीटमेंट के लिए अभी कॉल करें। फोन 8319118550।